बिहार के सिवान जिले के मैरवा रेफरल अस्पताल से एक चौंकाने वाली घटना सामने आई है। यहाँ एक मरीज बुखार और खांसी की शिकायत लेकर डॉक्टर के पास इलाज कराने पहुंचा था, लेकिन डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ की लापरवाही इतनी बड़ी थी कि बुखार का इलाज करने के बजाय उसे कुत्ते के काटने वाला इंजेक्शन लगा दिया गया। मरीज इस घटना से हैरान रह गया और लोग भी इसे सुनकर दंग रह गए। आपको बता दें कि इस मामले ने अस्पताल की कार्यप्रणाली और स्वास्थ्य व्यवस्था पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। स्थानीय लोग कह रहे हैं कि अगर ऐसे ही लापरवाही होती रही तो किसी भी बीमारी पर गलत दवाई या इंजेक्शन लगाए जाने का खतरा बना रहेगा। घटना को लेकर अब अस्पताल प्रबंधन पर सवाल उठ रहे हैं कि आखिर कैसे इतनी बड़ी गलती हो गई। बता दें कि यह मामला भले ही सुनने में अजीब लगे, लेकिन ये स्वास्थ्य व्यवस्था की ढीली व्यवस्था को उजागर करता है। लोगों का कहना है कि इस पर जल्द कार्रवाई होनी चाहिए ताकि भविष्य में मरीजों की जिंदगी से खिलवाड़ न हो।